नमस्कार, फ्लेवर्स ऑफ कृष्णा चैनल में आपका स्वागत है। आज हम घरेलू नुस्खा लाए हैं। बहुत ही फ़ायदा होता है इस नुस्खे से। तो आगे जानने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर रेसिपी आप तक पहुंच जाए। अच्छा लगे तो अपने रिश्तेदारों में शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। तो हमने ये अदरक 250 ग्राम लिया है। इसको अच्छी तरह से छिलका हटा करके धो लेंगे साफ से और उसे साफ कपड़ा में डाल करके इसे अच्छी तरह से पोंछ लेंगे ताकि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो इसे अच्छी तरह से साफ करके पोंछ लिए हैं और इसे न ज़्यादा बारीक न ज़्यादा मोटा कद्दूकस करना है, मीडियम साइज में। तो इसे अच्छी तरह से पानी पोंछ करके कद्दूकस कर लेंगे। तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेदायक है। ये बड़े छोटे बच्चे बुजुर्ग सभी के लिए ये बहुत फायदेदायक है। तो ये अच्छा लगे तो कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएं कि कैसा लगा। आप अपना अनुभव भी हमसे शेयर करें। तो ये सारा कद्दूकस करके रख लेंगे और इसके लिए हमने अदरक 250 ग्राम लिया है और गुड़ 300 ग्राम को बारीक से काट करके रख लेंगे। कढ़ाई फ्लेम ऑन करके चढ़ाएंगे और उसके बाद गरम होने के बाद 3 चम्मच घी डाल करके अच्छी तरह से गरम होने के बाद चारों तरफ फैला लेंगे और इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल करके इसे धीमी आंच पर कुक करना है। तो ये सर्दी जुकाम बलगम जो भी खांसी जो भी समस्याएं हो उसमें ये बहुत लाभदायक होता है। ये अदरक का जो है ये अचूक दवा है। बहुत ही कफ बलगम खांसी के लिए अचूक दवा है, रामबाण है। ये आप अपने घर पे बनाएं और हमें कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएं कि ये आपके घर में फ़ायदा हुआ या नहीं। तो इसे हम कलर चेंज होने तक, जब तक कढ़ाई छोड़ना शुरू ना कर दे तब तक इसे हम धीमी आंच पर भूनते रहेंगे। ये भूनकर तैयार हो गया है। अब सारा बारीक कटा हुआ गुड़ इसमें डाल देंगे। पाक में पानी नहीं डालेंगे, गुड़ का पाक में पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे। इसी तरह जब कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दे, खुशबू आना शुरू हो जाए तो इसमें भुना हुआ अदरक डाल करके और 20 से 25 सेकेंड मीडियम आंच पर इसे अच्छी तरह से मिक्स करके फ्लेम ऑफ कर देंगे। और ये कढ़ाई जब ठंडी हो जाए, गुड़ का ये जो अदरक का जो है मिश्रण, ये जब ठंडी हो जाए तो एयर टाइट कंटेनर में रख लेंगे और महीनों हम ये छोटे बच्चे जो हैं उनके लिए आधा चम्मच और बड़े बुजुर्गों के लिए 1 चम्मच या जो हमें सूट करे उतना आप डोज ले सकते हैं। वैसे भी ये यूज कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। तो ये अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करें रिश्तेदारों में और सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा हर रेसिपी आप तक पहुंच जाए। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए बाय बाय।